अगर आपको भी बदलते मौसम में बहुत ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम रहती है तो करना क्या है, हमें एक पाना लेना है, उसमें 1 ग्लास पानी डालना है और उसमें थोड़ा ड्राई मिंट नहीं है तो आप फ्रेश मिंट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह पानी को उबलने दें। जब ये पानी उबल जाए अच्छे से तो आप इसे एक ग्लास में छान कर रख दें और उसके अंदर आपको मेयर सॉल्ट जो रॉक सॉल्ट होता है आपको उसका यूज़ करना है। 2 चुटकी करीब उसे मिक्स करके आप इसे गरम गरम पी लीजिए। मॉर्निंग में और नाइट में आपको ये दिन में 2 बार ज़रूर पीनी है। थैंक यू।